अनेक गुड़िए कफ सिरप रे डीएक्सएम नामक एक पदार्थ थाए। डीएक्सएम रो अर्थ हेउची डेक्स्ट्रोमेथोर्फैन, जहा कि शरीर पाई क्षतिकारक जदि यह आउट ऑफ डोज हुए, अर्थात जितेबाला आपण कफ सिरप पिउचंती तार सामान्य जदि अधिक हो जाए 3 डोज रे, ताहले यह आपणक शरीर को विभिन्न प्रकार प्रभावित करिवो। आपणकर सेंस चली जाई पारे, आपण चेता हरै कि पड़ी जाई पारंती, आपण किछि समय किछि जानि भी न पारंती, किछि समय रे यह आपणक किडनी एवं आपणक हार्ट उपरे मध्य प्रभाव पकई पारे। एवं जदि यार हाई डोज हो जाउछि ताले आपण सांगे सांग मध्य मृत्युवरण करि पारंती। दर्शक बंधु, कफ सिरप डाक्टर को पचारि खाइबे एवं तार तथ्य होउछि जे जेतिकी खाइबा दरकार सेतिकी खाइबे। अनेक लोक रहिचंती टिके अधिक कफ सिरप पियंती शीघ्र भल होई जिवो बोली। ता परवर्ती तथ्य होउछि किछि कफ सिरप रे सीधा सड़ख भाव रे डाई इथिलीन ग्लाइकोल एवं इथिलीन ग्लाइकोल रही थाए, जहा कि शरीर नर्वस सिस्टम को संपूर्ण रूप से क्षति पहुंचाई थाए। फल हाथ थरिबा, मुंड बुलेइबा, देह खराब लागिबा, सोइबा को मन हेबा, बहुत समय पर्यंत निद न भांगिबा भली अवस्था मध्य देखिबा पई पड़ी पारे। तो 6 ରୁ 7 दिन धरी आपण ओवरडोज कफ सिरप नौचंती, आपणकर जीवन जाई पारे, आपण जेकोसी बयस रे ही थांतु। दर्शक बंधु।